हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हैं। ये जो आप टोकला देख रहे हैं, क्या इसके बारे में भी आप जानते हैं ये कितने काम की चीज है? कितने अच्छे फार्मूले इससे तैयार किए जा सकते हैं, कितनी बीमारियों में ये काम आता है। दोस्तों, इस टुकड़े का इस्तेमाल आयुर्वेदा के अंदर हजारों सालों से होता रहा है और इसका रिजल्ट दोस्तों बहुत सारी 70-72 बीमारियों में काम करता है। इस्तेमाल करने का तरीका अलग है, लेकिन ये 100% अपना देता है। दोस्तों, इसके बारे में ज्यादातर लोग सभी जानते हैं, सभी लोग इस चीज को कई नामों से जानते हैं। तो दोस्तों, इसका नाम क्या है? जो असली नाम है इसका नाम है दालचीनी। आज बताने जा रहा हूं मैं। जो लोग खांसी को लेकर परेशान है, खांसी को लेकर कई महीनों से सालों से परेशान है और आपने हजारों रुपए बर्बाद कर दिए हैं। खांसी चाहे आपकी धसके वाली है, सूखी है या फिर बलगम है। तो दोस्तों, सीजन चल रहा है, खांसी का मौसम, ठंड का मौसम है। इस टाइम खांसी ज्यादातर लोगों को हो ही जाती है। इसको इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो केवल 1 मिनट के अंदर, इसे इस्तेमाल करने के साथ में 1 मिनट के अंदर ही आपको रिजल्ट देखने लायक होंगे और चौंकाने वाले रिजल्ट आपको मिलेंगे। दोस्तों, एक बार ही अगर आप इसे इस्तेमाल करते हैं, केवल हमारे कहने से इसे एक बार इस्तेमाल कर लीजिए और इसका रिजल्ट देखिए। आप खांसी में इस्तेमाल किस तरीके से करना है, इसको आप छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए, मुंह में डालकर इसे चूसिए, कम से कम 5 से 7 मिनट इतना चूसिए जब तक कि इसका अर्क निकलकर बाहर ना आए। उस अर्क को अंदर सुटक जाइए और जो उसका बक्कल बच गया उसको छोड़ दीजिए। तो दोस्तों, दिन में 2-3 घंटे में इसका इस्तेमाल जरूर करें। हर 2-3 घंटे में जो खांसी को लेकर, इस सर्दी वाली खांसी को लेकर ज्यादा परेशान है, इस टाइम आकर तो सिरपों ने भी काम करना बंद कर दिया है। दोस्तों, मेरे कहने से इस्तेमाल जरूर करें। एक बार इस्तेमाल कर देखिए, 2 मिनट में इसका रिजल्ट है। ये हर किसी की रसोई के अंदर मौजूद है। गरम मसालों में इसका इस्तेमाल होता है बहुत अच्छे तरीके से। हर किसी की रसोई के अंदर मौजूद है। रसोई में जाइए, लीजिए, डालिए, खींचिए और इस्तेमाल करिए, खांसी को भेजिए। तो दोस्तों, जो लोग खांसी को लेकर परेशान है, बलगम वाली या सूखी खांसी को लेकर परेशान है, वो इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके मेल जोल वाले या फिर कोई और भी परेशान हो सकता है खांसी को लेकर। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही आयुर्वेदिक उपचार के बेहतर वीडियो देखने के लिए हमारे पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।